अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। गोट्स मास्टर दे अजीम दोस्तों, जी कुछ दिन पहले वीडियो लाई सी ग्रुप दे विच चैनल ते बकरी सेल हो गई है जी। ये जी तारक बलोच साहब टोक नवा लोक तो जनाब उन्हें बकरी सेल की है तो लईए जनाब बाबा जी मलक मोहम्मद जमान साहब बिद्दर मरजान खारियां वाले ने जी। नाल इन्हां दे खलोते ने इमरान तारी बलोच साहब, नाल जनाब चो जैगम शुजा साहब खलोते ने जी। इधर जनाब मलक खालिद नदीम साहब खलोते ने, जेलम शहर तो बिलोंग करते हैं माशाल्लाह। ये सारे दोस्त माशाल्लाह बकरी के शौक वास्ते तशरीफ लैके आए हैं। बजी दिया नसीबा वैसे आई साहब जी। आई साहब अल्लाह पाक थोड़े नसीब करे जी, चौखियां चौखियां जनाब मुबारक हो साढ़े जनाब जी। तो जी दोस्तों यह बकरी है, बेशुमार दोस्त कालां करते रहे ने, बस दोस्त ਇਹਦਾ सही मतलब फाइनल रेट नहीं ला सके। ਅਸੀਂ रेट नहीं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਲਈ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਹ ਪਰਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਸਾਰੇ ਵੀਰ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖੈਰ करे, ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਕਤ ਤਾ ਫਰਮਾਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ 'ਚ ਜੀ। ਸੋਹਣੀ ਬੱਕਰੀ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਆਈ ਸਾਹਿਬ ला जी जी जमान साहब इस टाइम कोल बकरी मौजूद जी। आई साहब बिस्मिल्लाह जी। बलोच साहब ने बड़ा तावन किया जी साडे नाल जी, बड़े अच्छे पेश आए ने जी। अल्लाह पाक खैर करे जी, इन्हां दी भी जी, साडी भी करे ते जी। बकरी दी भी करे जी जी आमीन आमीन। आई साहब माशाल्लाह टोक नवे लोग दे बंदे आए चंगे ने हैं चंगे ने जी जी माशाल्लाह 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 जी। बहुत अच्छा तावन किया, मेहमान नवाजी चंगी की हैं जी जा जी, कदर की ने कदर कीती ने जी जी। जा लो जी दोस्तों, बाबा जी ने बकरी फड़ ली है बकायदा, हूँ रक्शे च लोड कर नहीं वीडियो बनाने लगे। सर्दी बड़ी है, बाहर धुंध पई है तो बाबा ठरदा पे आप भी वीडियो बनाने वाला भी बाबे की खुंडी आ पई है जी। मेहरबानी नाराज़ नहीं होना, ये इजाज़त दो फी मतलब ये वीडियो दोस्तों इस वास्ते बनाई है। बाद दोस्त आते ने वीडियो तुम लाते हो तो बकरियां विकदियाँ ने, वो नहीं तुम विखाते जी। कुछ दोस्तों के कमेंट सन, उन्होंने कमेंटों ने जनाब फरमाइश पूरी की है। अल्लाह पाक थोड़ी खैर करे। फीमान अल्लाह पाकिस्तान जिंदाबाद।